हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऑल एजुकेशन विनोद कुमार। ऑल एजुकेशन विनोद कुमार चैनल पर आप सभी का स्वागत है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर एमपी मेट्रो में वैकेंसी निकली हुई है जिसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन दोस्तों जारी हो चुका है। ठीक है, और बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर योग्यता क्या है। तो योग्यता दोस्तों यहाँ पर 10वीं है, ITI है जिसका ITI है, या डिग्री है जिसके पास, डिप्लोमा है, बीटेक है। ठीक है दोस्तों, और यहाँ पर फॉर्म कब से शुरू है दोस्तों, तो 31 जुलाई से दोस्तों यहाँ पर फॉर्म स्टार्ट है। और इसका लास्ट डेट कब है दोस्तों, तो 31 अगस्त इसका लास्ट डेट है दोस्तों। ठीक है, तो चलिए हम लोग देखते हैं, फुल नोटिफिकेशन देखते हैं दोस्तों। उससे पहले दोस्तों, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना दोस्तों ना भूलिएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, मध्य प्रदेश मेट्रो रेल कॉरपोरेशन लिमिटेड, ए जॉइंट वेंचर ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश। ये मतलब आपका जो है निकला हुआ जो वैकेंसी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश के संयुक्त पहल से ये वैकेंसी निकली हुई है दोस्तों। ठीक है, ये 31/7 का डेट का आया हुआ है नोटिस दोस्तों। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन MP मेट्रो 2023, यहाँ पर लिखा हुआ है दोस्तों। अब फिर बात करते हैं, देखिए पॉइंट में क्या लिखा है। मध्य प्रदेश मेट्रो रेल कॉरपोरेशन लिमिटेड MPMRCL, ए जॉइंट वेंचर ऑफ गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड गवर्नमेंट ऑफ मध्य प्रदेश, इज इम्प्लीमेंटिंग भोपाल मेट्रो रेल प्रोजेक्ट एंड इंदौर रेल प्रोजेक्ट इन द स्टेट ऑफ मध्य प्रदेश। मतलब ये आपका भोपाल और मेट्रो और इंदौर मेट्रो के तत्वाधान में ये आपकी वैकेंसी निकली हुई है दोस्तों। ठीक है, और दोस्तों मैं आगे बात करता हूँ यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट डेट मेंशन किया गया है, जो यहाँ पर देखिए लिखा गया ओपनिंग डेट ऑफ द ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन ऑफ एप्लीकेशन। तो 31/7 से दोस्तों आप लोगों का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा। और फिर उसके बाद आपका लास्ट डेट कब है दोस्तों, 31 अक्टूबर इसका 31 अगस्त जो है इसका लास्ट डेट है। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं आगे। यहाँ पर दोस्तों बी में देखिए, पॉइंट नंबर बी में क्या कहा गया है, पोस्ट नेम एंड वर्क एक्सपीरियंस रिक्वायरमेंट फॉर द एलिजिबिलिटी। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर देखिए आपका पोस्ट कोड दिया है MPM 2023। फिर इसमें सुपरवाइजर ऑपरेशंस का है, ये पोस्ट नेम है दोस्तों। जो आपका एक तरह समझिए कि ये आपका इसमें ये आपका लोको पायलट की तरह ही ये असिस्टेंट लोको पायलट जो होते हैं उसी के सिमिलर माना जाता है इसको। ठीक है, ये मिनिस्ट्री ऑफ जो आपका होम मिनिस्ट्री होता है उसके अंतर्गत ही आता है। ठीक है, अब बात करते हैं आगे दोस्तों, इसमें कितने टोटल पोस्ट है। तो टोटल पोस्ट इसमें दोस्त 26 है। अब फिर इसमें वर्टिकल रिजर्वेशन में दोस्तों UR के 7 पोस्ट हैं, OBC के 7, और फिर स्टेट ST के 5, SC के 4, EWS के 2। ठीक है, और फिर उसके बाद हॉरिजॉन्टल जो होते हैं जिसमें कि आपके रिजर्वेशन वुमेन, इसमें रिजर्वेशन में 8 हैं। और फिर उसके बाद एक्स सर्विसमैन 2। हॉरिजॉन्टल का मतलब वो होता है दोस्तों जिसका रिजर्व सीट होता है, जैसे कि आपका हैंडीकैप हो गए, फिर आपके जैसे एक्स सर्विसमैन वाले उनको हॉरिजॉन्टल बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर इसका पे स्केल देख लेते हैं। तो 33,000 से लेके 1 लाख इसका पे स्केल है दोस्तों। अब दोस्तों सबसे बड़ी बात है यहाँ पर एसेंशियल क्वालिफिकेशन रिक्वायर्ड है। यहाँ पर क्या क्या है, देखिए सबसे बड़ा यहाँ पर बैचलर डिग्रीज लिखा है। ठीक है, उसके बाद यार डिप्लोमा इन एनी इंजीनियरिंग और BSc ऑनर्स होना चाहिए, जिसमें फिजिक्स हो, केमिस्ट्री हो या मैथ्स हो, या BSc आपका ऑनर्स नहीं तो भी चलेगा, फिजिक्स हो, मैथ, केमिस्ट्री हो, मैथ हो, फ्रॉम ए गवर्नमेंट ऑफ रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से। ठीक है, और यहाँ पर मेडिकल स्टैंडर्ड क्या होना चाहिए दोस्तों, A1 मेडिकल स्टैंडर्ड होना चाहिए, जिसमें आपका चश्मा का यूज नहीं होना चाहिए। ठीक है, अब बात करते हैं आगे दोस्तों। यहाँ पर देखिए दूसरा पोस्ट क्या है। दूसरा पोस्ट है दोस्तों यहाँ पर सुपरवाइजर सिग्नलिंग का पोस्ट है, जिसमें टेलीकॉम रोलिंग का, इसमें टोटल 7 पोस्ट है। ठीक है, यहाँ पर देख लीजिए कितने कितना है। फिर इसका पे स्केल 33,000 से 1 लाख के बीच में है दोस्तों। यहाँ पर 3 इयर्स इंजीनियरिंग डिप्लोमा इन द इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स एंड मैकेनिकल डिसिप्लिन फ्रॉम गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी या इंस्टीट्यूट से होना चाहिए। यहाँ पर मेडिकल जो है स्टैंडर्ड जो है दोस्तों B1, जो थोड़ा आसान है। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं आगे दोस्तों। ऐसे ही देखिए यहाँ पर मेंटेनर सिग्नलिंग का भी पोस्ट है दोस्तों यहाँ पर, और इसमें 10 पोस्ट है। आप लोग देख लीजिएगा, यहाँ पर पे स्केल 20,000 से लेकर 5,500 है। इसमें दोस्तों मैट्रिकुलेशन यानी 10वीं और प्लस 2 ईयर का आपका ITI होना चाहिए, NCVT या SCVT से। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं यहाँ पर मेडिकल स्टैंडर्ड क्या होना चाहिए, B1 होना चाहिए दोस्तों। ठीक है, अब बात करते हैं आगे दोस्तों। यहाँ पर अब देखिए यहाँ पर सुपरवाइजर ट्रैक्शन का, इसमें 8 पोस्ट है दोस्तों। इसका पे स्केल कितना है, 33,000 से 1 लाख के बीच में। इसका मेडिकल स्टैंडर्ड दोस्तों B1 है। तो दोस्तों यहाँ पर देख लीजिए, आप लोग देख लीजिएगा टोटल ये PDF अपना दोस्तों अपने टेलीग्राम चैनल, जिसका नाम है दोस्तों ऑल एजुकेशन विनोद कुमार, ऑल एजुकेशन
ऑल एजुकेशन विनोद कुमार चैनल पर अपलोड कर दूंगा दोस्तों। ठीक है, जो मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है वही मेरे टेलीग्राम चैनल का भी नाम है दोस्तों। आप लोग सर्च करेंगे और मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक पिन कर दूंगा दोस्तों। आप लोग वहाँ से ये PDF प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब बात करते हैं आगे दोस्तों। अब आगे चलते हैं, आप लोग ये पूरा पढ़ लीजिएगा नोटिफिकेशन दोस्तों। ठीक है, अब दोस्तों मैं आगे बात करता हूँ। यहाँ पर अब एज के बारे में कुछ देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर एज लिमिट क्या है उसके बारे में भी देख लेते हैं। तो मिनिमम एज इज़ 18 साल आपका मिनिमम में होना चाहिए। और मैक्सिमम एज कितना होना चाहिए दोस्तों? 28 ईयर्स होना चाहिए 1 जुलाई 2023 को। ठीक है, ये आपका UR का है, जो जनरल कैटेगरी का है। अगर आप SC हैं, ST हैं, तो आपको 5 साल के यहाँ पर छूट मिलने वाली है दोस्तों। ठीक है, ठीक, और आप OBC के हैं तो 3 साल की आपको छूट मिलेगी। ठीक है, OBC अगर आप अदर स्टेट से OBC हैं तो आपको भी दोस्तों 28 साल मैक्सिमम होना चाहिए। ठीक है, ये आपका सभी का यहाँ पर देखिए एज लिमिट दिया गया है, आप लोग देख लीजिएगा। ठीक है, अब दोस्तों मैं आगे चलता हूँ, आप लोग देख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, सिलेक्शन प्रोसेस जो है उसको देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए आपका सुपरवाइजर ऑपरेशन का पोस्ट था, उसमें आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट तो होगा ही, साथ में CBAT जो साइको टेस्ट होता है वो भी होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर मेडिकल टेस्ट होगा आपका। फिर उसके बाद जितने भी पोस्ट हैं दोस्तों उसमें तो CBT होगा ही, और उसके बाद आपका साइको जो है इसके बाद किसी में नहीं है। ठीक है, लेकिन आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, मेडिकल टेस्ट भी होगा। ठीक, अब मैं बात करता हूँ आगे दोस्तों। आगे दोस्तों, अब यहाँ पर दोस्तों सिटी देख लेते हैं, एग्ज़ाम सिटी। आप लोग पूछ रहे हैं कि एग्ज़ाम सिटी कहाँ पर होगा, तो एग्ज़ाम सिटी दोस्तों यहाँ पर आपका भोपाल हो सकता है, ग्वालियर, इंदौर, जबलपुर और उज्जैन, इतने जगह दोस्तों हो सकता है आपका एग्ज़ाम सिटी। अगर इससे ज़्यादा अगर फॉर्म मिलता है, मतलब ज़्यादा संख्या में फॉर्म मिलता है तो और भी सिटी बनाई जा सकती हैं। ठीक है दोस्तों, बात करते हैं आगे अब दोस्तों। अब यहाँ पर दोस्तों फ़ी देख लेते हैं, एग्जामिनेशन फ़ी कितनी है। तो OBC जनरल और OBC का दोस्तों 590 रुपया है। ठीक है, इंक्लूडिंग GST। और फिर अगर आप SC ST EWS से हैं, फॉर MP डोमिसाइल आपकी होनी चाहिए। ठीक है, तो आपको 295 रुपया सिर्फ देना पड़ेगा। ठीक है, अब बात करते हैं दोस्तों आगे। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है, आपको देख लेना, आप लोग देख लीजिएगा। यहाँ पर टोटल 120 क्वेश्चन होंगे दोस्तों। ठीक है, और ये आपका ऑनलाइन एग्जाम होने वाला है। ठीक है, अब बात करते हैं आगे दोस्तों। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए साइको के बारे में भी लिखा है कि साइको में आपको क्या करना है। मिनिमम आपको 42 नंबर लाना ही है ईच जो बैटरीज होता है उसमें। ठीक है, क्वालिफाई होने के लिए। ठीक है, अब बात करते हैं आगे दोस्तों। और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का पूरा प्रोसेस दिया है। अब दोस्तों तो दोस्तों बस इतना ही था। और दोस्तों मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि अगर आप लोग अप्लाई करना चाहते हैं तो देखिए दोस्तों, ये वेबसाइट है, आप लोग यहां से जो है अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, ये इसका लिंक दोस्तों मैं अपने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस लिंक को डाल दूंगा, आप लोग वहां से भी अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, और आप किसी के झमेले में ना पड़ेगा दोस्तों, कहीं फेक चैनल अथवा से ऑफिशियल फेक वेबसाइट से आप लोग फॉर्म ना भरिएगा, नहीं तो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो बस वीडियो में इतना रखते हैं। आप लोग कमेंट कर जरूर बताइएगा दोस्तों कि आपको वीडियो कैसा लगा। ठीक है, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।